लोग आई होप ठीक होंगे। तो गाइस आपको पता लग गया है, टाइटल में आपको पता लग गया होगा फैक्ट्स अबाउट लॉन वुल्फ। मतलब आप लॉन वुल्फ में कैसे जीत सकते हैं। गाइस इसमें किसी भी तरह की एडिटिंग नहीं हो रही है, मतलब कि मैं जीत जाऊँ कुछ ऐसा कर लूँ, किसी भी तरह से नहीं हो रहा है। बस मैं आपको बताता हूँ लॉन वुल्फ कैसे जीत सकते हैं हम। और मैं ये अगर आप ट्रिक्स फॉलो करेंगे तो ज़रूर जीतेंगे भाई। वैसे मैं हारूंगा भी, क्योंकि मैं आपको पहले बताऊंगा ना आप कौन सी मिस्टेक्स करते हैं, उसके बाद वही मिस्टेक्स को मैं इम्प्रूव करूंगा, वही आप करेंगे। इसलिए मैं हार भी सकता हूँ, ना देखें मुझे, मतलब मुझे उसको ना देखें, क्योंकि मैं हारूंगा भी जीतूंगा भी। मैं पहले राउंड में मिस्टेक, दूसरे राउंड में उस मिस्टेक को मैं इम्प्रूव करके करूँगा। पिछली बार भी मैंने बोला था बस करते वही स्किल यस के साथ खेलते हैं और वही स्किल आप के साथ खेलते हैं। मेरी बात सुनो, अब यही मैं स्किल अपनी बदल जाती है। अब क्या होगा कि देखो मैंने ये सारा CS रैंक वाला किया है। अब मैं करूँगा क्या, कोई और कैरेक्टर ले लो, मैक्सिम ले लो, ठीक है मैक्सिम ले लो, ये ले लो ऐसा, मतलब ये जो है नाइल कैरेक्टर जो भी है और ले अब कुछ नहीं, इनमें से कुछ ना लेना, सिर्फ वुकोंग या के में से लेना, नहीं के भी ना लेना, वुकोंग लेना, वुकोंग और केंटा में से ले लेना। मैं अभी वुकोंग ले रहा हूँ, ये हयातो छोड़ के कर लो अपनी एंड्रयू करूँ या मतलब जो मर्जी कर लो, जोता या एंड्रयू में से, या कैली तो हर जगह चलेगी, या कैली में से कर लो। मैं अभी करता हूँ कैली, जैसे मैं तेज भार था छोड़ जाऊँगा, इसकी मैं वैल्यू चेंज करूँ। यही मैं मैच लगाता हूँ। अभी गाइस देखना भाई मैं कैसे ये मैच जीतता हूँ। मैं पहले गलती कर रहा हूँ, उसके बाद इम्प्रूव कर रहा हूँ, क्योंकि आप भी कर सकेंगे। वीडियो लंबी होने वाली है, इसलिए वीडियो के मुताबिक तो गाइस सब्सक्राइब लाइक कर दीजिए। मैंने बदल दी स्किल से तो नहीं करेगा, स्किल्स भी अच्छी करेंगी, मतलब अपनी स्किल्स, मतलब अपनी इम्प्रूवमेंट, अपनी इम्प्रूवमेंट को करो इम्प्रूवमेंट। अब गाइस यही मैं आगे जाता हूँ।
कौन चला ही नहीं, पता नहीं क्यों नहीं चला, पर चल ही नहीं। स्कैम हो गया, ये स्कैम हो गया ना, ये मत मानना। इसको आराम से तगड़ी तरह से मार सकता हूँ, आराम से मैं अपनी स्किल अच्छी कर देता हूँ, क्या कोई फर्क है? स्किल में अपनी बेइज्जती कर रहे हैं। मैं तो गाइस पहले कह दूँ, मेरी वीडियो किसी भी तरह से स्क्रिप्टेड नहीं होती ना है, इसलिए गाइस मैं मर रहा हूँ, नहीं तो मैं स्क्रिप्टेड होती ना तो भाई स्क्रिप्टेड होती तो ना तो स्क्रिप्टेड वीडियो नहीं बनाता। अगर मैं हार भी जाऊँ तो स्क्रिप्टेड वीडियो नहीं बनाता। करना चाहता था और भाई तूने भी तुम्हारा था, मतलब टीम इन द सेंस ऑफ भाई रेड नंबर लगा था फिर भी गाइस, ठीक है, अच्छा है, अच्छी गेम फिर भी मैंने आपको समझाया था स्किल्स, कैरेक्टर स्किल लोन वुल्फ में। तो गाइस अब मैं यही बात कर रहा हूँ स्किल्स और कैरेक्टर स्किल्स। अब ये स्किल्स आपकी मूवमेंट में और आपकी लोकेशन में, मतलब कि कैसे आपकी लोकेशन होनी चाहिए। अगर आप लोकेशन के ऊपर मूवमेंट गलत कर दोगे वो भी गलत है, अगर आप मूवमेंट के ऊपर लोकेशन गलत कर दोगे वो भी है गलत, मतलब समझ गए ना सर, ये गलत है। आपको मूवमेंट के अकॉर्डिंग लोकेशन, मतलब आपको लोकेशन के अकॉर्डिंग मूवमेंट करनी है। और गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, मेरा है आपसे प्रणाम, तो बाय।